Hello guys, Assalamualaikum. This is Hussain and welcome to my channel Bingo English. In this video, I'm gonna teach you preposition and articles. Yes, articles as well. We study in parts of a speech and you will get the idea as well that what is vowels and consonant. And I'm not gonna teach you in detail, but I believe this thing that I will make you understand about two content. Preposition and articles, and if you have the command on these both content, so you might not be facing any problem in making sentences as well. So if you haven't subscribed my channel, so please subscribe my channel and press the bell icon for watching more videos. So let's begin. So guys, you can see right now I have written definition of preposition and articles as well, and it will help you a lot. So let's start from first definition over here. A preposition shows the relationship between noun and pronoun which follow its and some other word in the sentence. कि जो preposition होता है basically वो show क्या करता है, वो relationship को show करता है किसके दरमियान, noun और pronoun के दरमियान, और वो sentence में उनको explain करता है और दूसरे words में. basically simple way में आप क्या कह सकते हैं कि noun और pronoun को जो relationship उनके describe करता है, जो उनको वो explain करके दूसरे words में करता है, वही आपके जो कहलाते हैं वो preposition कहलाते हैं. now let's come to over here. Prepositions provide the information of location, direction, time and relationship etc. जो preposition होते हैं वो provide करते हैं किस चीज़ की information, location की, direction की, time की and relationship की. जो basically जो आपके subject में होंगे ना, वो या तो noun होंगे या तो pronoun होंगे, तो वो उनके बारे में ही explain, जो relationship बताएंगे उसमें उसके दरमियान noun और pronoun की ही बताएंगे, उनको follow ही करते हुए. ये adjective पे मत जाइएगा, adjective अलग होते हैं, वो उनको describe करते हैं उनकी खुसूसियात को, और ये इसके बारे में location, direction और उनकी जगह, उनके तरीकेकार को बताता है कि वो कहाँ है, क्या है. let's come to the example, then you will get the idea about it. आप example से बहुत ही आसान वे में समझाऊंगा मैं. I was outside yesterday. means के मैं कल बाहर था. तो आपको क्या लगता है क्या शो कर रहा है, ये basically location बता रहा है कि मैं कल बाहर था. तो definitely it's gonna be your preposition. यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, location, direction, time and relationship etc. और मजीद आपके पास preposition है. तो आप इन चीज़ों में जब भी आप ये देखें, तो बहुत से students कह रहे थे कि सर मुझे पहचानने में preposition मसला होता है. so बस basically firstly you need to learn all and then you will be able to write as well. but in sentences wherever which follow its some other sentences in sentences. so जो follow करते हैं वो noun और pronoun को ही follow करते हैं. let's come to over here. what is it, ये क्या, ये pronoun है. तो वो मेरे मैं कल था बाहर तो मुझे ही बता रहा है वो, ठीक है. now let's come to over here. L means location, D means direction. he drove to the college. now you can easily recognize कि ये direction किसकी बता रहा है. drove means चलाना, drive करना, drive, drove, driven. so it's a second form I have written, it's a past sentence. so he drove to the college. जो टू है ये डायरेक्शन को बता रहा है आपकी कि वो कहाँ गया था, वो कहाँ किसके लिए, यानी कहाँ किसके लिए गाड़ी चलाई थी उसने, कॉलेज के लिए. जो डायरेक्शन जो जा रही है वो कॉलेज की तरफ जा रही है. तो वो टू के जरिए आपको इजीली यू कैन गेट टू नो अबाउट इट. सो नाउ लेट्स कम टू आर. आर मीन्स रिलेशनशिप. सो आर इट्स वेरी इजी. आई वेंट विद माय फ्रेंड्स टू द मूवी. यहाँ पे आपको लग रहा होगा टू प्रेपोजिशन है, बट बेसिकली इन रिलेशनशिप I'm just consider one over here which is with. मैं गया था अपने दोस्त के साथ. मैं गया था अपने दोस्त के साथ. ये वही मैं अभी बात करी noun और pronoun के relationship between के बारे में बता रहा है कि मैं गया था किसके साथ, अपने दोस्त के साथ, to the. यहाँ पे हम preposition इसको भी count कर सकते हैं, but मैंने इस पे यहाँ पे focus किया है तो मैंने इसको preposition, ये भी आपका preposition कहलाएगा. so now let's come to the time. what is time over here. I wrote over there I am coming within 5 minutes. so what do you think, what is preposition? definitely it's gonna be within. so that's why I have written examples as well, then you can get the idea about it. ये preposition basically आपके बहुत सारे होते हैं जिसमें across, beyond, between,
बिसाइड बिहाइंड इस तरीके से इन ऑट इन एट ऑन ये सारे आपकी जितने भी प्रेपोजिशन आते हैं ये सारे आपके उसी में आते हैं ये बेसिकली क्या है क्या इसमें थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करनी होती है देन यू विल गेट द आइडिया अबाउट इट एंड देन यू विल बी मेकिंग आई डिडंट टीच यू इन डिटेल आई डिडंट टीच यू इट्स अ पार्ट ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच एंड आई ब्रीफली यू नो एक्सप्लेन इट नाउ लेट्स कम टू आर्टिकल्स आर्टिकल्स पे आते हैं आर्टिकल्स को थोड़ा सा गौर करिएगा फोकस करिएगा आर्टिकल्स में मैंने डेफिनेशन लिखी है ए एंड द आर कॉल्ड आर्टिकल्स सिंपल डेफिनेशन है कोई हार्ड नहीं है इसमें डेफिनेट जो आर्टिकल होते हैं वो आपके द होते हैं और इनडेफिनेट होते हैं ए और एन सही है अब सबसे पहले मैं आपको द का एक छोटी सी ब्रीफली बता देता हूँ कि द बेसिकली स्पेसिफिक और पर्टिकुलर चीज़ों की बात करता है जो बात करता है जो इसको एक्सप्लेन करने के लिए अगर आप कोई एक पर्टिकुलर चीज़ का नाम ले रहे हो और वो बहुत स्पेसिफिक है तो वो उसके बारे में बयान करता है एग्जाम्पल से आपको और समझ में आ जाएगा सो नाउ लेट्स कम टू यूज ऑफ ए और यूज ऑफ एंड मैं बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं सर वी हैव गॉट द आइडिया अबाउट वाउल्स इट्स नॉट वॉवल इट्स वाउल कि हमें आइडिया हो गया है कि वाउल्स कितने होते हैं ए ई आई ओ यू These are our vowels, but we haven't got the idea about a consonant. Basically, आप देखें यहाँ पर मैं example देख रहा हूँ then you will get the idea. आपके vowel कितने हैं A, E, I, O, U. Fine. ये आपके five जो हैं वो vowel हैं इसके अलावा जितने भी अल्फ़ाबेट बेसिकली आपके 26 जो होते हैं वो लेटर होते हैं ए बी सी डी के वो जितने भी आप लेटर उठा लें उसमें 26 होंगे तो उसमें से ये 5 माइनस कर दें बाकी सारे कॉन्सनेंट होंगे 21 वो आपके कॉन्सनेंट और आप हमेशा याद रखें हम इसकी वर्डिंग्स में नहीं साउंड पे जाते हैं अगर आपको आबा डाबा जो साउंड है कॉन्सनेंट और वाउल्स के सो अगर आपको ये आते होंगे तो आपके लिए पीस ऑफ अ केक है यू गाइस कैन ईजी डू इट आ का साउंड बेसिकली आ नहीं है ए का सा ए सॉरी ए का साउंड ए नहीं है आए एप्पल एप्पल इ इ इ ओ उम अम्ब्रेला अ अ सो दीज आर द साउंड्स ऑफ वाउल्स यू मस्ट लर्न द साउंड वी आर नॉट इफ सपोज लाइक यूनिवर्सिटी यू मस्ट हैव सीन यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी में यू आ रहा है सो इट्स मीन दैट वी आर सपोज टू यूज एन नो यूनिवर्सिटी का यू का साउंड वो वाई का साउंड है वो यू का साउंड नहीं है यू का साउंड आपका अम्ब्रेला वाला जो अभी एग्जाम्पल में आपको पता चल जाएगा आई बिलीव दैट यू मस्ट हैव गॉट द आइडिया अबाउट कॉन्सनेंट कि आपके कॉन्सनेंट क्या होते हैं और वाउल्स क्या होते हैं लेट्स कम टू द एग्जाम्पल यूज ऑफ ए यूज ऑफ ए में मैंने लिखा है अ कैट साउंड पे फोकस करें कैट ये सी का ये कॉन्सनेंट है A man, consonant. A boy, consonant. A pen, consonant. Obviously, a ball. So, ये consonant sounds जो words के आपके पास, जितने भी आपके पास consonant words हैं, उनके sound, तो वो आपके कहलाएंगे एक A, वो कि आप presume कर सकते हो उनको A, उनसे पहले आप words से पहले A लगा सकते हो. मगर अगर आप ये plural हो, जैसे कि अगर मैंने cats लिखा हो तो तब आप नहीं लगाएंगे ए क्योंकि ये सिंगुलर के लिए यूज होता है ये या आप याद ख्याल रखिएगा इस चीज का यूज ऑफ एन इट्स वेरी इजी एन एप्पल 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 अ ए साउंड इज कमिंग एन ऑरेंज इट्स ओके दैट वर्ड्स आर आल्सो कमिंग बट वी आर कंसीडरिंग साउंड लेटर पे आप नहीं जाइएगा आप एक एक लेटर पे नहीं जाइएगा क्योंकि आपने देखा होगा कि आवर इट्स आवर हम एच साउंड को साइलेंट करते हैं यहाँ पर तो जब भी हम यहाँ पे एन कंसीडर करते हैं इस तरह के बहुत सारे वर्ड्स हैं जो आपको कंफ्यूज कर सकते हैं मगर अभी बता रहा हूँ आप इसके साउंड्स पे जाइएगा लेटर्स पे नहीं जाइएगा एन एप्पल एन ऑरेंज एन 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 अम्ब्रेला एन एलिफेंट सो दीज आर द यू कैन से वर्ड्स विच आई हैव रिटन वेयर बिफोर द वर्ड यू कैन पुट आर्टिकल नाउ लेट्स कम टू यूज ऑफ द इट्स वेरी इजी आप इसको एक स्पेसिफिक मैंने अभी पहले बताया था स्पेसिफिक और पर्टिकुलर चीज के लिए यूज कर सकते हैं जैसे कि द हेड मास्टर द प्रेसिडेंट द मुस्लिम द प्राइम मिनिस्टर द काउ इज यूजफुल एनिमल कि आप एक पर्टिकुलर अगर चीज का नाम ले रहे हैं जैसे कि आई वेंट टू द अगर पर्टिकुलरली आप उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि मैं इस जगह पे गया था या इस जगह पे आप किसी चीज़ का नाम द ताजमहल इस तरीके से आप दा को एक्सप्लेन कर सकते हैं ये कोई हार्ड नहीं है सो आई बिलीव दैट यू गाइज मस्ट हैव गॉट द आइडिया
about preposition and articles. So actually most teachers, they don't teach articles in parts of a speech, but I don't think so. We must teach particles in parts of a speech. It is the part and we must teach. Students get confused that sir, where we can consider article. कि students consider वो करते हैं कि articles किस चीज़ का part है. नहीं, ये parts of speech में हम पढ़ते हैं इसको. बहुत सारे teachers इसको नहीं पढ़ाते जो eight parts of speech रखते हैं, मगर हम articles को भी पढ़ते हैं. And I believe that you must have got the idea about preposition and articles. And after this video, I will be starting to teach you present simple. In present simple, you will be taught a lot of thing. Some variations I will teach you, and after present simple, so definitely most variations we have: present simple, present continuous, present perfect continuous, then past simple, past continuous, past perfect continuous, and then future. So be with me, and I believe this thing that I will be you know, teaching you complete course of English. This is my complete English course. Before this means I have just taught, you know, particular topics video where students can get the idea. Students can get, you know, interested to learn something. कि उनको interest हो जाए कि हाँ ये चीज़ है. कुछ मैंने structure भी पढ़ा है. Structure के साथ साथ मैंने कुछ vocabularies जो कि different topics मैंने इससे पहले पढ़ा दिए हैं जो कि अलग अलग video में है. So I believe that you will like my all the videos, and if you have any doubts, so you may do comment as well. And if you want to ask any questions, so by comment you may ask me any any questions. So I believe that you must have got the idea about it. So we will meet in next video. And one thing I would just wanna say is that subscribe my channel and press the bell icon for watching my more videos. Allah Hafiz guys, we will meet in next video.